हाँ जी सत श्री अकाल जी। ये जिहड़ी किचन देख रहे हैं जी गड्डी 'च लोडिंग हुई, ये नकोदर जा रही है जी। नकोदर आपां किचन फिटिंग करन जा रहे हैं जी। ठीक है जी, तुहानूं दिखावांगे सारी वीडियो आपां कंप्लीट करके भी किचन। ठीक है, होर भी किचनां इत्थे रैडी हो रही फैक्ट्री अपने। आ जिद्दां माल तैयार करके रखा होया है। इधर एक्रेलिक शीटां ही पेस्ट पईयां आ। बस ये भी हुण मंडे तो स्टार्ट